तो भाई आप भी जब गाड़ी चलाते होगे तो आपने एक वियर्ड सी साउंड नोटिस करी होगी, जब गाड़ी चलती है ना, जैसे आगे पंचेज आ रही है तो ऐसी जैसे रोड जिसमें कंकड़ अंकड़ आते हैं तो उसमें क्या होता है, एक टन टन करके आवाज़ बजती है, क्योंकि आपने नोटिस करी पीछे वाले टायर आगे वाले टायरों में से आती है वो आवाज़। तो वो मैं बताता हूँ आवाज़ होती किस चीज़ की है, ठीक है। तो पहले आप मेरे को पीछे बताऊँ, जैसे अगर i20 की बात करें तो भाई i20 में नीचे यहाँ पे टायर के ऊपर कोई कवरिंग देखने को मिलती है। बहुत सी गाड़ियों में बलिनो वगैरह की बात करूँ तो यहाँ रबर की कवरिंग आती है। अब जब जैसे देख लो टायरों में ये छोटे छोटे पत्थर फंसे हुए हैं टायर के ट्रेड में, तो अब ये पत्थर क्या होता है, गाड़ी आपकी चलती है रोड वाली उस पर, तो ये ऊपर जाकर टच होते हैं। ऊपर टीन है तो वो टक टक वाली जो आवाज़ है वो इन कंकड़ों की होती है। तो इन कंकड़ों को भाई टाइम से निकाल लिया करो अपनी गाड़ी में, जैसे जैसे वॉशिंग पे आप निकाल लिया करो तो सही रहता है। बाकी इन्फॉर्मेशन अच्छी थी या नहीं वो आपको कमेंट से बताना, और ऐसी शॉर्ट्स के लिए मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लो।